So welcome you guys on behalf of ESL IIIT Delhi. We here for the series of our startup podcast and we call it Started Up. So we welcome you to the very first edition of Started Up. And for our podcast today, we have two very special guests. We have the CEO Anant Sharma and CTO Shwetank Shrey of Tweak Labs with us. The thing is that the idea of Tweak Labs was born entirely in IIIT Delhi, and you know that is what makes us all the way more curious about to learn about your journey. So we're really happy to have you with us. Thank you. Okay, so just to give our listeners a little bit of an introduction, apart from being the CEO and CTO of Tweak Labs, please tell us something about yourself. So, like, as Anshul might know separately, we have also been a part of the college band. And, like, of course, like, there are a lot of things that we have been involved in college, and I'm sure a lot of people know about this as well. Like, initially, my identity in college has mostly been around, you know, audio bites. So, right. People would know Anant and Audiobytes a little together till now. And I'm hoping we have passed the barrel as graduated as alumni here. We've been part of Audiobytes. Anant has been organizing some fests in the college. Mm. I have not been much like active on that scene. Other than that, like we have worked in like multiple projects. We have worked together on a lot of projects, and then we were together in the Weave Lab at one point of time. Oh, and from like somewhere around that time, we like spin off from the lab, and then we are working full time on this startup idea. Like a lot of things, of course. Like we are, you could say that we are generic college students who are now also doing a startup. That's very good to know. So I wanted to ask you guys also, so in the COVID time and in the quarantine, how you guys are doing with your music stuff? As we all know, in the college, you were with your guitar always. Yeah. So that is for true. That is for sure. During induction, I was actually the first time I saw you was with your guitar only. Raat ko 3 baje, you were sitting on cell block stairs and you're playing the guitar. I'm like, okay, very nice. This is interesting sort of a thing, but yeah. Right. It was not Anand's guitar, by the way. Oh. Lockdown was like baki loko maybe lockdown se problem hui unke businesses mein and everything. Mm. But the stage that we were in, lockdown hamare liye bahut ideal tha. Kyunki hame ek aisa runway mil gaya ki okay tumhe demo dikhana tha, but tumhe itna aur time mila before tumhe demo dikhana hai. Okay. Product banao. So, If you consider the lean startup philosophy, what it suggests is ki tum like kuch bhi like bare minimum banao and bare minimum ja kar ke logon se try karo and like see what their feedback and everything is. The lockdown gave us the opportunity of iterating that product in a much better way. And that's you know, true. The thing that we could actually show to our customers is something way better than what we would have given to them before the lockdown. So it is still lean startup philosophy. It is still that we reach to the customers the sooner, like the earliest we could, but just have a much better product to show them, and there is a higher possibility of them accepting it. Kafi interesting. Like most people would say that lockdown has not been productive. It has been like the worst time of our lives or something. But kafi positive, you know, to hear this. I mean, it's even better. I just read this one thing that said it's during the time of crisis that, you know, startups flourish even more because that's when people need them more and stuff like that. So I think that's sort of working out for you guys. Yeah, I mean, the part about needing us more is still to be thought about. But yes, we are still working on that. But definitely, we were able to figure out a lot of pathways which were not visible to us when COVID was there. COVID was gone. So the lockdown was definitely helpful for us in some ways. It pushed us back, of course, like the point where we would have started getting our first revenue. Action through customers, like we might have been demoing to other people, but like the point just mein hum March mein the, it was a system, more of a prototype system, jo ki bas hum use kar sakte hain. And at this point of time, it is a proper like well built product jo ki koi bhi use kar sakta hai.
Like in general, अगर हमने उस time पे किसी को बोला होता कि यार हम like this is the thing we want, we'll be selling this to you, उनको भी हमने शायद यही बोला होता कि शायद हम 6 महीने बाद तुम्हें एक actual product लेकर के आएंगे दिखाएंगे. वो actual product लेकर के आ रहे हैं, हम अब उसको test कर रहे हैं directly कि काफी direct है. True. We are one of the few product based startups यहाँ पे जिनका like एकदम सब कुछ है, एकदम scratch से build करना पड़ रहा है. Like, you know, we have our own custom PCBs and like own like हम खुद के electronics वगैरह almost बना रहे हैं अपने. हाँ, I've seen you guys. You were doing something with the Arduino, and you always kept that one with yourself. View Labs, I guess. Right. Absolutely. अभी मैं तुम्हें अपने ड्राइंग रूम का अगर सेटअप दिखा दूंगा ना, मतलब काफी ओवरवेलमिंग है. लाइक यहाँ पे सामान पड़ा हुआ है इधर उधर, लाइक इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स एक बीच में टेबल पे एकदम बिखर के पड़े हुए हैं. सोल्डरिंग स्टेशंस. हां, वी वुड लव टू सी दैट. कैन वी शो इट टू हर? तो मतलब हां, बट कैमरा का सेटअप चेंज होगा. बट या ओह वाओ, this used to be a guest room jahan pe that looks like a matlab PCB ke liye guest room, that looks like tumhare startup ke liye guest room, that's perfect for that. Yeah, and like yahan bhi kuch conference aise karke rakhe hue hain, like matlab I guess it's pretty nice wali feeling aati hai, because you know everything sort of custom made and stuff like that, like exactly for you guys. So yeah, ek level pe personal feel hota hai ki ha exactly. So, being unique has its problems and like you know advantages. The advantages are that people are excited to hear from you, and like the problems are that you have nobody to go to if there is a problem. And like, believe me, it has been bothering me. Yesterday, we were actually able to figure out a solution that nobody had actually addressed before in near us. Mm-hmm. So. Like it's quite interesting the journey. Like Eureka moment for you guys. To know what to ask other people. Like, yeah. क्या उनको पता होगा ये, तो इतना उनको जानना होगा उसके बाद ये problem. सही बात है. Yes. सही बात. Yes. Yes. ये problem तो बहुत आती है. When we go out for finding a solution, तो उनको पहले पूरी backstory समझाओ, and then you can ask for the question. And बिना context के कोई मतलब नहीं है उसका. I mean, to address this problem, like, you know, a lot of entrepreneurs are going to face this. So in general, we have faced this too, that, you know, a lot of startup applications. So, you know, Y Combinator and like these biggest startup applications. Usually what you do is that you apply to these, you know, big accelerator and incubation programs through written emails and applications. So, what you want to do is that you want to, you know, tumhara jo pura ka pura bias hota hai about your ecosystem of your startup, you know, ki how everything is going, let's say ki hamara sports mein, so like how exactly are the things going on, like cricket mein kya chal raha hai India mein, matlab probably aggressor ko ye cheez nahi chamkegi, right? India mein ye bahut zyada like niche cheez hai, like and like it's very hard to address ki kitne passionate hain log India mein cricket ke bare mein. So you actually want to address all of those things in a written format, which is really really hard to do, and like that is where entrepreneurship communication comes into the picture, you know, like you need to concise your biases and all of those things into a written format, so that tum jo apna ye jo tumhare startup ka jo romance hai, tumhare bias, तुम concise information में मतलब that's even a skill in itself, I guess, है ना, like coming up with a way to communicate. We have, but like yes, it is a problem we are trying to solve here. Yes, like even we have like faced rejection from SA and like the colleague from that ticket, हमने like जाके उनके program manager से अलग से आगे पूछा उनके कि like okay what do you think. तो उसने फिर हमारी लाइक हमारी प्रॉपर कॉल हुई उनकी, एंड दे वर लाइक ओके तुमसे बात करके मेरे को लग रहा है कि काफी कूल है, लाइक दिस मेक्स सेंस, एवरीथिंग इज लाइक फाइन, बहुत बड़ा सब कुछ है, बट तुम्हारे एप्लीकेशन में नहीं रिफ्लेक्ट हो रहा है, तुम लाइक कम्युनिकेट नहीं कर इन दिस लाइक कन्फाइंस ऑफ अ स्पेस कि तुम्हारे पास है इस एप्लीकेशन में, बट लाइक या सो लाइक दिस ओनली हैपेंस इफ यू आर एन अर्ली स्टेज स्टार्टअप वेयर यू डू नॉट हैव
people paying you to validate ki theek hai this works. Right. You need to convince people with your story that okay, invest in us, this will work. It's you actually need to tell people clearly pehle what your startup is doing, how is it going forward, matlab give them a proper formal thing ki yes, this is what we're doing, right? I mean, I guess most of our listeners right now, in fact, I don't know how many of them even know formally about what you guys are doing, so we'll just give them a formal introduction just for them to know. Okay, so for the formal introduction of your startup, so their startup Tweak Lab is focused on working towards wearable and embedded systems to develop prototypes for sports technology. And they are currently developing sports wear for the posture analysis of athletes. And of course, we are very delighted to have you guys on board today. Okay, so this was a definition from our side. So to know it from your side, what is the exact idea behind Tweak Lab and how was it born? So like we have an elevator pitch, which is very, very simplified and does not have any of the buzzwords that you talked about. Okay. Just make sure that a regular person to understand. Yes. Mm-hmm. So we make it easy to find out how well an athlete plays a sport. So, okay. So that's a very good. That is very concise, I guess. Entrepreneurial communication kicking in. That's what I feel. Probably this is not even giving you the full picture, but like always work in process. Yes. There are three things that govern a sport. One is fitness. The second is biomechanics. And the third is the mental ability. We are focusing on the biomechanics, technique of the playing the sport. And that is something for which you will need a full body suit that can actually monitor about your posture, about how exactly is your body moving, with some context about the sport as well. In India, it's foolish not to start a like something like this with cricket, because like it has the biggest market. Yeah, hype, I guess. Yeah, and then like it gives you the most exposure, I guess. Agar tumhe aur kisi mein jana hai, like okay, cricket dekho. Cricket mein aram se expand kar sakte ho tum. Relatively easier for cricket, like aram se bhi nahi, but it is easier for cricket than any other sport. And maybe that will be sort of like a stepping stone. Matlab yahan pe itna expand ho gaya, it was like such a success, yes, considering it turns out to be a great success, you know. So it's like a stepping stone to the next one. Absolutely. Yes, indeed. And like it's also coming with these kind of things that okay, let's take a risk in cricket. If it does not work out, we have a lot more sports to do. Of course. Exactly. That is always there. Wow. So, ideology was like a major part. Like from what I'm seeing, this idea really, really progressed. Like, you know, with thinking and everything. Matlab, you guys told us the idea. It's very interesting. But when was that time when you were sure that you could transform it into a startup? Like, kisi din ye idea aaya, and then you were like sure that yes, we can go ahead with this. What was it like? Actually, like there's a bit of a history, though. एक बहुत लंबी सी story हमें बतानी होगी how like we started in the like initial एकदम शुरू में कैसे शुरू हुआ and so, like अनंत इन में ज़्यादा तो that is how it started. अनंत बताओ. So like basically, I hope that I like this reaches out to the person who actually asked me the question. But basically, I was in a gym and like I was doing my exercises. And IED's ka student tha, jiske aakar ke mere se pucha tha. I hope he knows who he is and like please email me whoever you are. Wow. usne aakar ke mere se pucha tha, what is your expectation from this particular machine? Like he was at the gym and he was doing a survey. Apne IED ke liye. So मैंने उसको बोला दैट ओके मेरे को ये बता दे मेरे को पोस्चर के बारे में कुछ चीजें बता दे, ठीक है. ओके, वी मूव्ड ऑन विद आवर लाइव्स. देन लेटर ऑन लाइक आई वाज इन द शावर एंड लाइक आई वाज थिंकिंग दैट उसने मेरे से पूछा था एंड लाइक देन आई रियलाइज मेरे को थोड़े मसल वगैरह में पेन हो रहा था. सो लाइक आई रियलाइज दैट मेरे पोस्चर में शायद कुछ गड़बड़ थी. So I realized that actual feedback जो मेरे को चाहिए वो actually मेरी body से चाहिए, not from the machine. Exactly. एक मैं posture वगैरह ठीक कर रहा हूँ या नहीं. Then उसके बाद फिर थोड़ा brainstorming start हुआ कि okay क्या क्या हो सकता है इस चीज का.
देन मैं गया श्वेतांग के पास, मैं बोला ब्रो छोड़ दे, एक एक आइडिया है, मैं कैफे कॉफी डे में जो उस टाइम पे सीडीएक्स था मैं उधर बैठा और मैं श्वेतांग को एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि यार ये हुआ, देख ऐसे ऐसे कर सकते हैं, इमेजिन कर हम फुटबॉल में ऐसे करके खेल रहे हैं और फिर हम एक रिपोर्ट ऐसे करके बना रहे हैं कि तुम जब भाग रहे हो इवन इतनी इंट्रिकेट चीज में भी देयर इज सो मच वी कैन टेल यू दैट यू आर रनिंग द रॉन्ग, और ऐसे करके हम लोगों ने बात करनी थी. So, another thing, like, हम इतने comfortable इस चीज से इसलिए थे because ये जो technology है motion capture वो हमने ऑलरेडी एक बार kind of explore करा था. हम जब first year में थे तो हमारे जो तुम्हारा PIS हुआ तो हमारा ID होता था, तो ID में हमारा हम दोनों साथ में थे और हमारा जो project था it was basically like एक connect था and तुम्हारा motion capture उस connect से होता था and एक रोबोट वो सेम एक्शंस करता था, लाइक शैडो बर्ड्स को बोलते हैं, एंड हम ये शैडो बर्ड बनाते हैं. हां हां, यू टोल्ड मी अबाउट इट वंस. हमारा हार्डवेयर बनाया था हमने शैडो बर्ड, और हम लोगों ने एक्सबॉक्स कनेक्ट की लाइब्रेरी यूज करी थी कि वो उसको. वाओ, काफी इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट. कंफर्टेबल विद दिस मोशन कैप्चर टेक्नोलॉजी, तो इसलिए लाइक वी स्टार्टेड थिंकिंग अबाउट इट. वी वेंट टू वन ऑफ आवर प्रोफेसर्स इन कॉलेज, लाइक सो लाइक वी रियलाइज्ड कि एक बहुत ही रिलेवेंट प्रोफ है हु वर्क्स इन ह्यूमन कंप्यूटर इंटरेक्शन, अमन परनामी. सो इन्होंने इनका जो ना पिछले सेमेस्टर उन्होंने कोर्स ऑफर किया था वर्दी, या सो उसमें वाज अ पर्सन ध्रुव पर गई, एक प्रोबब्ली अ लॉट ऑफ पीपल नो हिम, लाइक he had started working on some kind of a wearable thing which would help you detect headers, like you know, will tell you if you're playing headers the right way or not. He was and it gave us some hint that you know Professor Aman Parnami is you know interested in this kind of a sports technology kind of a field. Into sports, I guess. He runs marathons and stuff like that. We've seen. Matlab, I've seen him on the court as well, right? Badminton as well. Like, he's really good at badminton. Absolutely. So, like, we went to him and we said, sir, this is the idea. We were like, okay, so when do you want to start working on this? So, like, now it is three of us, me, Shwetank and Aman sir, who have started working on this particular technology of motion capture itself, and we then there was this huge story, then there were multiple pivots that we reached, and then this is the point that we are at. We went into different sports initially, we went to the gyms, technologies, even like exploring other technologies to capture the motion. We were exploring different like avenues for like going into sports. And then like एक बार थोड़ा formalize हो गया कि okay like maybe हम ये technology use करके हम ऐसा कुछ बना सकते हैं and हम ये ऐसा कुछ like इस gyms में हम शुरू कर सकते हैं शायद, तो like all of us like got even more on board कि हाँ ठीक है, this is looking like something like कुछ है, ये like हो सकता है इसका कुछ. Initially तो हम लोग ये try कर रहे थे कि that we recreate motion capture technology in different, like हम लोग एक नया paradigm लेकर के आए कि motion capture ऐसा होता है. By the way, motion capture is like I'm not sure how many people know, but motion capture is it is a 3D reconstruction of your motion. So like तुम okay wow. So like we were initially thinking that हम electronically एक पूरा एक sensor बनाएंगे जो कि एक नए तरीके से करता हो. बट थोड़ी देर बाद हमने रियलाइज किया यार उसमें तो बहुत टाइम लगेगा. तो हमने थोड़ा सोचा कि ठीक है नहीं, लाइक लेट्स यूज सम इंफॉर्मेशन दैट पीपल ऑलरेडी यूज. हम जो है ना अपनी जो लाइक यूनिकनेस है हम वो उसके एप्लीकेशन में लेकर कहेंगे, क्योंकि हमेशा से वो उसी की थी, राइट? कि हम कैसे यूज कर रहे हैं, हम लाइक बायो मैकेनिक्स, हम क्रिकेट को एकदम डीप में जाएंगे, किसी स्पोर्ट में डीप में जाएंगे, उसमें से डेटा निकाल के लेंगे और ऐसी चीजें. सो लाइक उसके बाद फिर things got progressed and now here we are almost going to close probably deals with some academies, like your fingers crossed. Okay, so as you said about the Aman Parnami sir and that he is part of your startup and he is one of the co-founder, so this is just a very unique thing, a startup where a professor is involved as a co-founder. So how is working with a professor as a co-founder, and how you guys cope up, and how the interaction always be? So initially like it was like जब हम लोग भी स्टूडेंट्स थे तो हमने इसे एज अ बी टी पी ले लिया था, लाइक हमने ऑन द
BTP है कॉलेज में प्रोविजन है तो वी टू दिस अप एज आवर बीटेक प्रोजेक्ट एंड हम उनके साथ लाइक एक्टिवली लाइक हम रेगुलर अपडेट्स हो रहे हैं हम लाइक डिसाइड कर रहे हैं कि कंपनी का वो क्या होना है इस उसमें कंपनी तो नहीं इस प्रोडक्ट का फ्यूचर कैसा होना चाहिए लाइक हमें इसमें क्या डालना है क्या नहीं डालना है लाइक उन्होंने हमें बहुत पुश करा लाइक हम लोग बस दो लोग थे जिन्होंने कुछ बनाना था फिर उन्होंने हमें बहुत ज्यादा डायरेक्शन दिया इनसे इन द सेंस कि लाइक नहीं तुम लोग बस सीधा बनाने मत जाओ अभी देखा उन्होंने हमें मना करा कि तुम कुछ नहीं बना रहे हो जब तक कि तुम मार्केट नहीं जान रहे हो लाइक वी डिड नॉट नो द इम्पोर्टेंस ऑफ मार्केट रिसर्च उस समय एंड उन्होंने आगे हमें बहुत पुश करा इस चीज में तुम प्रोडक्ट छू नहीं रहे हो जब तक कि तुम यहाँ पे पूरी मार्केट रिसर्च करके नहीं आते हो कि तुम्हें तुमको चाहिए एक्चुअली क्या लाइक तुम सोल्यूशन बनाना मत शुरू करो बिफोर यू नो व्हाट द प्रॉब्लम इज हमने उसके बाद 150 लोगों से बात करा है इन कॉलेज कॉलेज के बाहर के लाइक बड़े जिम से कोचेस से and like we are trying to gauge like what is the interest of people and like where what we problems. might fit in we like initially to hum log seedha bas yahi ja ke baat kar rahe the that what exactly are your problems hum log ne like is this the main thing that you need like kya tumhe posture hi chahiye ya is the other more focus points that might be a bigger gold mine for us पहले तो यही वैलिडेट करने गए हम लोगों ने मतलब 6 महीने तो हमने बस यही रिसर्च करी अक्रॉस मल्टीपल स्पोर्ट्स इंक्लूडिंग स्केटिंग इंक्लूडिंग यू नो जिम्स एंड लाइक यू नो पीपल बास्केटबॉल एंड लाइक ऑल ऑफ दीस प्लेसेस हम एक मतलब किसी एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में घुस गए वहां रैंडम लोगों से बात कर रहे हैं ऐसे बात हो रही फोर्ट में जाकर के टेनिस के कोच से बात कर रहे हैं पकड़ लिया एक बार किसी ने मेरे को कि कैसे बात नहीं कर सकते फिर लेकर के गया अपने ऑफिस में क्या कर रहे थे फिर मैंने बताया कि मैं ऐसा कर रहा था ओ अच्छा फिर उसने जो एक नंबर लिख के दिया ये इंडिया के क्रिकेट फुटबॉल कोच का नंबर है इससे बात कर रहा था Wow, you like landed something really good with ऐसे random research करते करते I mean wow काफी interesting stuff ये चीज बहुत बड़ा पीपल मिसकंसेप्शन है कि इट्स हार्ड टू फाइंड दीज लाइक अगर तुम बस जैसे वी आउट तुम्हें आराम से कांटेक्ट मिल जाएगा लाइक थोड़ा सा अगर बात करो ऐसे लोगों से ऐसे ऐसे तुम्हें आराम से कांटेक्ट मिलेंगे लोगों के तुमको लगता है कि लाइक तुम्हें लगेगा कि शायद मुंबई क्रिकेट एसोसिएशन या दिल्ली क्रिकेट एसोसिएशन के पास जाना बहुत बड़ी चीज होगी हमने लेजेंड मेल करा उन्होंने बोला आ जाओ हमारी टीम में एंड लाइक आयुष को बहुत एक्साइटिंग लगा था कि हम हर स्पोर्ट में ये कर सकते हैं एंड वो क्रिकेट वाले बैकग्राउंड से था तो उसने एकदम से मतलब वो लिंक खोल रहा था और देख रहा था कि दिल्ली डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट एसोसिएशन वो मेरे को कहता है यार हम लोग ना किसी दिन जाकर के ना यहाँ पे जाके अप्लाई करेंगे और तब जो है हम लोग बस स्टार्ट ही कर रहे थे मतलब हम लोगों का थोड़ा प्रोटोटाइप वगैरह चल ही रहा था तो मैंने बोला कर दे कॉल कॉल कर दू एंड मतलब बस मान गए वो तो फिर उसने कर दिया कॉल फिर उसने बोला कि अच्छा ऐसे तो समझ नहीं आ रहा आप एक बार ऑफिस आ जाओ ऑफिस आकर के आप एक बार बता दो कि क्या करना है फिर उस बंदे से बात हुई हम लोग डायरेक्टली क्रिकेट मैनेजर से बात कर रहे थे हु वाज लाइक द एनालिस्ट ऑफ द दिल्ली डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट टीम से बात करी हमने उसको तो मजा ही आ गया उसको हमने बताया पूरा कॉन्सेप्ट क्या उसने बोला ये तो बहुत सही है फिर हमारे साथ आइडिएट और ब्रेनस्टॉर्मिंग करने लगा फिर हमने बोला कि ठीक है हम लोग ये सब चीजें तो बहुत सही है आप हमें कुछ कुछ पैरामीटर्स बताइए हम जो है आपके पास बना के देखा आपको लेके आते हैं आपके लिए नेक्स्ट वीक तो उन्होंने बोला कि ठीक है मेरे को ये चीज चाहिए लाइक ये चीज मेरे को प्रॉब्लम लगती है लाइक तो I'll give you an overview about that. So there's this thing called suspect action. जो कि like actually सब जानते हैं भट्टा डालना उसको बोलते हैं. तो बड़ा heart affection कुछ 15 degree होता है जब तुम ball करते हो तो भट्टा डालते हो right? Throw ball. Basically ICC का rule है कि जब तुम bowling कर रहे होते हो तो like तुम्हारा हाथ जो है flex 15 degree से ज़्यादा नहीं करना चाहिए. It is a rule of ICC. Yeah. तो ठीक है ओके हम आते हैं ये लेके आपके पास तो हमने एक स्लीव बनाया जिसमें हमारे सेंसर्स थे और उससे बेसिकली डिटेक्ट हो रहा था एंगल क्या है हम गए उनके पास वहाँ पे एक अंपायर आए हुए थे उसके लाइक जो जिससे हम बात कर रहे थे
उसके साथ एक अंपायर आया हुआ था वहां पे, एंड वो अंपायर भी लाइक हम उसे बात करो अपना बता रहा है कि मैंने इस बंदे को बोला था कि वो सस्पेक्ट एक्शन कर रहा है, मैंने उस बंदे को बोला था लाइक वो अपने बस बता रहे हो गप मार रहा है हमारे साथ यस। फिर उसके बाद देखो ठीक है आप ये ट्राई करो, तो पहनाता है लाइक एक अपने किसी लाइक खुद ही पहनता है, खुद ही पहनता है, सो जो क्रिकेट मैनेजर है उसने खुद स्लीव पहनी, उसने उसके बाद बॉलिंग करी, बॉल करा, वो बोलता है कि मैंने सही बॉल करा, लोग एंगल बताते हैं कि सही आ रहा है, वो खुशी हो गया, वो बोला कि अब मैं जानबूझ के डेलिबरेटली भट्टा डालूंगा, और फिर उसने बोला कि मैं 40 डिग्री एंगल पर डालूंगा, 40 डिग्री फ्लेक्स करूंगा, बॉल करते हैं और अंपायर देख रहा है, बोलता है कि हां इसने अप्रोक्सीमेटली 40 डिग्री है, हम लोग खोलते देखते 40 समथिंग डिग्रीज आ रहा है, मतलब वो तो इंप्रेस हो ही गए होंगे, बट देन आपको भी वो पूरा वैलिडेशन हो गया होगा कि यस वी आर एक्चुअली डूइंग समथिंग, मतलब आई डोंट नो कि वो हमारी किस्मत थी कि उनको भी लगा 40 डिग्री, हमें भी पता था कि एक दो डिग्री का तो एरर आता है, लाइक 30 डिग्री से ज्यादा का एरर आता है, लेकिन 5-10 डिग्रीज कभी-कभी आ जाता है उस समय सिस्टम में आ जाता है, हां लेकिन अब के टाइम पे काफी इंप्रूवमेंट्स है, लेकिन वी वर श्योर कि जो वहां पे प्रॉब्लम्स आती है उसने 40 बोले 40 मतलब काफी अच्छा था, दिस वाज एन एक्सप्लोरेशन स्टेज एंड मे बी काइंड ऑफ मोटिवेटिंग फॉर यू गाइस टू, मतलब जो भी था यू गॉट लकी, जो भी हुआ दैट 40 डिग्री थिंग केम, यू वर लाइक हां अब तो हम कर रहे हैं, अब तो हो रहा है, मतलब एब्सोल्युटली। अरे सो लाइक आफ्टर दिस पर्टिकुलर पॉइंट वी एक्चुअली, आयुष वाज द कैप्टन ऑफ द क्रिकेट टीम ऑफ ट्रिपल आईटी दिल्ली, सो आयुष जो है लेकर के गया, उसने स्लीव लेकर के गए हम, एंड अबाउट 50 बॉल्स वी एनालाइज्ड तुम्हारे मैच के, तुम लोग नए आए तुम्हारे के, इनके सीनियर, अच्छा यहां इनसे एक सीनियर, सीनियर तुम लोग सेकंड ईयर में हो कि फर्स्ट ईयर में हो? सेकंड, हम फर्स्ट ईयर आए नहीं अभी, इस फर्स्ट ईयर, फर्स्ट ईयर अभी तक नहीं आए ना वो, सेकंड हां सीनियर, सो लाइक हम लोगों ने उनके साथ उनके जब ट्रायल्स चल रहे थे हमने उनके उनको स्लीव पहने थे, एंड लाइक 50 बॉल्स हमने रिकॉर्ड करी थी जिसमें हमने सस्पेक्ट एक्शन निकाला कि वो लोग कर रहे हैं या नहीं, तो लाइक that was our first field testing experience about one particular thing, pehla data collection hamara and aaj ke point pe hamare product ka aisa progress hai ki like you know hamare paas ek like I think we should tell you the story again like agar tum yahi janna chahte ho, to like ek point tha ki you know hum suspect action ke sath fir about like we went to the top 5 cricket academies in Delhi with this product, like this was our first initial minimum viable product, theek hai, हम लोगों को लगा था ये हमारा MVP है, हम लेकर के गए, हम 5 अकेडमीज में गए और 5 अकेडमीज में हमें ये फीडबैक, लाइक हमें 3-4 लोगों ने ये बोला यार सही तो है, मतलब ये हम लोगों का 7,000 का वो था और कुछ सब्सक्रिप्शन थी, ठीक है, लाइक हम लोग उस तरह से पोर्ट्रे कर रहे थे उसको, सो हम लोगों ने वो तो किया एंड लाइक हमें ये फीडबैक मिला, ठीक है अगर किसी ने बोल दिया कि ठीक है भट्टा डाल रखा है, ठीक है उसने ठीक कर लिया, आगे क्या बोला तो सही है, सही बात है, सही बात है, हाँ उसके बाद क्या, हाँ हम कैश पीट निकालेंगे हाथ से, हम वो सब कर सकते हैं, बट लाइक हाँ फिर वो क्या पॉइंट क्या है, हाँ हमें भी लगा रहा था कि यार अगर मैं भी इनकी जगह होता मैं भी सोचता ये चीजें, फिर हाँ। उसके बाद फिर हम घर बैठे और फिर आयुष लाइक मेन बंदा था जो कि ये चीज हैंडल कर रहा था, so we came up with a mathematical framework of playing cricket, there is this book called the art and science of cricket, usme I have heard about it, explained Bob Woolmer ka book hai, he was a like a big coach and then usne pura explain karke rakha hua hai ki like cricket kaise khela jata hai, ayush ne chart kiya pura book ko bhi, usko pura usne define kar liya kahan kahan pe kya kya nikalna hai, usme jaake usne fir hum wahan pe system banane lag gaye, so hum log ne mathematically wo cheez mark out kari ki like theek hai ek algorithm banayi about theek hai ye jo pura cricket ka playing ka process hai, bowling hai wo 3 phases mein divided hai, usme ye phase hota hai, run up hota hai, fir jaate ho uske baad fir ek follow through hota hai, in teenon ke alag alag pure about 30-30 पैरामीटर्स हैं लाइक जो कि ये पूरा का पूरा डिफाइन कर रहा है कि तुम बॉलिंग कैसे करनी चाहिए, तो लाइक एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम हमारे सिस्टम क्या है, लाइक तुम एक बॉल डालते हो, बॉल डालने के बाद एक पूरी तुरंत एक रिपोर्ट बन जाती है, तुम्हारे सामने आ जाती है जिसमें बता देते हैं कि तुम्हारी कौन कौन सी चीजों में प्रॉब्लम है,
like it could be something like ki tum jo jo, jo tumhara momentum hai jis jis speed se tumne pitch ko approach kiya tum wo momentum ko translate nahi karta hai to ye ek parameter ke term hai aise jis jo humne physics mein padha hua tha wo hum dekh rahe hain implement hote hue actually cricket sahi baat hai nahi sab bahut zyada cool tha lekin nothing cool tha bas to like also everyone wants this everyone you like needs this because like this is how cricket is played like at the very top level people who have this understanding they know how everything like happens actually and hum ek tarah se wo democratize kar rahe hain yahan pe sabko hum wo de rahe hain like even at the grassroots level like jo abhi academies mein wo log mein bahut sare like aise problems hai unke paas ye access nahi hai is aise technology ka unke liye leke ja rahe hain hum yahan pe and like one big thing that I would like if there is an audience I would like to you know take like them to take this away that you know एक बहुत अमेजिंग लाइक मैं ये नहीं कह सकता कि हम लोग सक्सेसफुल हो जाएंगे या जैसे भी हो जाएगा शायद हम एक पर्टिकुलर एस्पेक्ट में काफी सक्सेसफुल हो जाए बट एक चीज तो मैं जरूर कहूंगा दैट यू नो सक्सेस का एक बहुत बड़ा पार्ट होता है यू नो मजा आना चाहिए टू एंजॉय ठीक है हमारी शक्ल देख के पता चल रहा होगा हम कितने एक्साइटेड यू गाइस आर सो पैशनेट मतलब स्टोरी का एसेंस तो छोड़ो मतलब आई लव द पैशन हमें मजा आ रहा है यहां पे हमें मजा आ रहा है सुन के सही में मतलब एंड आई थिंक कि अपार्ट फ्रॉम द एंजॉय वाला पार्ट अ लेसन कुड बी फॉर आवर लिसनर्स कि हाउ इंपॉर्टेंट एमवीपी क्योंकि मेनी टाइम्स पीपल थिंक कि यार ठीक है एमवीपी बन जाएगा बाद में टेस्टिंग नहीं करते एमवीपी की सो It shows ki how important it is. Absolutely. हाँ मतलब you know we could have been कि हम एक वो वाला product लेके जाते हम आज तक शायद वही बेच रहे होते that could have been and we are not to say मतलब शायद हमारा पहला revenue close नहीं हुआ शायद हो भी ना but ये चीज है that आज मैं at least इस चीज में कह ही सकता हूँ कि यार हमें product बनाना आता है ठीक है और हमें ऐसा product बनाना आता है जो कि customers चाहते हैं शायद हम उन चीजों पर इतना ज्यादा कॉम्प्रोमाइज नहीं कर पाए कि शायद प्लेइंग कैपेसिटी वाली चीज पे हम लोग इतना ज्यादा वो नहीं कर पाए बट हम शायद मोस्ट चीपेस्ट पॉसिबल वे में हम बहुत अच्छे प्रोडक्ट्स बना सकते हैं एंड आई एम एब्सोल्युटली श्योर कि हम वहां पे सक्सेस देखने वाले ठीक है चाहे बिके ना बिके बट लाइक ये सक्सेस पक्का होगा कि प्रोडक्ट बहुत अच्छा होगा अपार्ट फ्रॉम ऑल ऑफ यू गाइस हु एल्स हेल्प्ड यू विद द जर्नी एंड हाउ यू केम अप विद द प्रोडक्ट सो हु हेल्प्ड इन मेकिंग द प्रोडक्ट यार सो लाइक बहुत बहुत लोग थे हम लोगों ने बहुत सारे लोगों के साथ काम किया बहुत सारे लोग बीच में छोड़ करके गए बहुत सारे लोग वापस आ गए बहुत सारे लोग लाइक बहुत इंपॉर्टेंट चीजें छोड़े गए तो लाइक यार वो चीज तो होती रहती है एंड लाइक अगेन लाइक फाइनली यही चीज होती है दैट यू नो यू गेट टू लर्न मच मोर अबाउट हु आर द काइंड ऑफ पीपल यू वांट टू वर्क विद एंड व्हाट आर द मिस्टेक्स दैट यू योरसेल्फ आर मेकिंग जिसकी वजह से पीपल माइट गेट डिमोटिवेटेड टू लीव यू नो ये वाली चीजें बहुत क्रिटिकल चीजें पता चलती है तो लाइक यू नो जिस एक एक जिस बंदे ने हमारी कंपनी का नाम रखा है वो एक हफ्ते के लिए था हमारी टीम में सो एंड इट जस्ट कॉट अप तो लाइक वी डू गिव ड्यू क्रेडिट अरे इट्स मनन गुप्ता है you credit to usne bas ekdam se how about tweak humne bola nice theek hai like we'll consider this and then we considered it really hard iske pehle hamara eklavya tha because like hum log hamara usse motivation hai ki hum कोच के बिना हम स्टूडेंट्स को एक कोचिंग प्लेटफॉर्म देने की कोशिश कर रहे हैं हम ये लाइक पिकअप वे आर सो महाभारत रेफरेंस महाभारत थीम एग्जैक्टली बट सीरियस नाम सो बेसिकली लाइक उसके बैक स्टोरी यही था कि द्रोणाचार्य वाज द टीचर एंड लाइक वाज इंडिपेंडेंटली ट्राइंग टू लर्न यू नो बो एंड एरो आर्चरी एंड जब उसने सी किया तो उसका थंब कट ऑफ कर दिया द्रोणाचार्य ने लाइक कुछ इस टाइप की स्टोरी थी So what we were saying was independent learning. Yes. But at this point of time, like हमारी पूरी philosophy change हो चुकी है. Because like एक बार हमने थोड़ा ecosystem और समझा है जो India में cricket का है, तो we realized how important a coach is to the entire ecosystem. Yeah. So like at that point we decided कि हम यहाँ पे किसी को replace नहीं कर रहे हैं, हम बस वहाँ पे अपना खुद fit in होते हैं ताकि like हमारे like adoption भी बहुत ज़्यादा हो. So like in terms की like you know coaches के ना पैर छुए जाते हैं जब जब
क्रिकेट प्लेयर्स एकेडमी में घुस रहे होते हैं वो पैर छूते हैं कोचेस के एंड एज अ फिलोसफी इट माइट बी वे बेटर टू पोर्ट्रे दिस दैट यू वांट टू हेल्प द कोचेस इंप्रूव द ऑफ द प्लेयर्स रादर देन वी विल वर्क इंडिपेंडेंट ऑफ द कोचेस सो वी आर लाइक हम लोगों ने शायद अपने इवन अपने ऐप वगैरह में वो लिमिट डाल रखी है कि ठीक है हम बस एनालिटिक्स करके देंगे कि प्रॉब्लम्स क्या है उसके बाद उन चीजों को सुधारना कैसे है दैट इज गोइंग टू बी नॉट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इट्स गोइंग टू बी रियल इंटेलिजेंस ऑफ कोचेस तो इन फिलॉसफी यू आर एक्चुअली मेकिंग श्योर दैट किसी भी दो इन एंटिटीज के बीच में एक ईगो क्लैश नहीं है हम कंपेटिटर्स को अपने पार्टनर्स को सो दे So, इसी टर्म से प्रोग्रेस करिए एक लव्या वाज इंट्रोड्यूस्ड बाय अभिमन्यु झा जो कि वो लड़का है जो कि छोड़ करके वापस आया फिर छोड़ करके वापस आया और अब हाँ है अभिमन्यु यार ये लाइक इन जनरल आई डू नॉट ब्लेम अ लॉट ऑफ पीपल कि छोड़ के वापस आए बिकॉज़ छोड़े गए हां बिकॉज़ इन जनरल यार It is absolutely, I believe me, it is hard to be in Triple IIT Delhi. Like, I know. Main generally, last ke jo semester tha mera, when it is, Triple IIT is the best place for people who are trying to figure out what they want in life. But, agar tumne college ke beech mein ye cheez figure out kar liya na, तो बड़ी प्रॉब्लम है लाइक थर्ड ईयर के एंड में ना आई वी हैड लाइक All of us had figured out कि यार मतलब अब बस अब placement में नहीं बैठ रहे हाँ यही है हमारे पास और कुछ नहीं है तो like we want to put all of our energy 24 hours of our energy into this product however जब ये हमारे लिए possible नहीं है like how can we expect कि like कुछ लोग जिन्होंने placement थोड़ी हुई है जिनके लिए ये शायद even हम उनमें salary भी दे रहे हो तो भी it is so hard for us to expect कि वो लोग कर पा रहे हो ये चीज़ exactly तो like धीरे धीरे वो एम्पैथी बिल्ड होनी शुरू हो गई यार लोगों के लिए कि लाइक इट इज हार्ड यू नो कि अपने कोर्स वर्क के साथ ये चीज मैनेज करना और वो सारी चीज व्हाट इट सीम्स कि यू गाइस वर एक्चुअली वेरी पैशनेट अबाउट एंटरप्रेन्योरशिप मतलब सोच लिया था कि हाँ ये करना है लेकिन इस डिसीजन पे आने के पहले वाज इट लाइक टफ टू थिंक ऑफ दिस मतलब वाज इट ऑलवेज द पैशन दैट टुक ओवर कि हाँ हमें ये करना है या कभी टफ डिसीजन था कि प्लेसमेंट पे जाए या ये करे क्योंकि कॉलेज में कॉम्पिटिशन तो बहुत ज्यादा है लाइक बहुत ज्यादा मैंने मेहनत किसी चीज में नहीं करी है लाइक नॉर्मली लाइक चीजें मेरे लिए बस चले जा रही है लाइक आई गेस लाइक आई एट्रिब्यूट दैट टू लक मोस्टली कि लाइक हो जाता है कुछ कुछ चीजें लाइक मैं कुछ लाइक मेहनत नहीं करता बस मेरे लिए ठीक हो जाता है फॉर सम रीजन एंड लाइक पीपल आर लाइक मेरे को लोग सुनाते हैं इस चीज के लिए तो इतना कैजुअल इजी गोइंग शो है वगैरह वगैरह एंड लाइक एक पॉइंट आया जहाँ पे आनंद आया मेरे पास आनंद ने एक आइडिया दिया एंड उस समय उस लाइक अराउंड दैट टाइम और लाइक समवेयर लाइक आफ्टर दैट टाइम आई वॉज नॉट वेरी सीरियस अबाउट दिस टू शुरू में बिकॉज लाइक ये आया इसने फिर लाइक हम काम करना भी चल ठीक है लाइक प्रोजेक्ट है चलो ठीक है करते हैं अभी के लिए तो वी स्टार्टेड वर्किंग एंड देन उसके बाद फिर थोड़ा मेरे को भी थोड़ा लाइक उस समय हम वी आर फोकसिंग मोर ऑन द टेक्नोलॉजी एंड द प्रोडक्ट कि ये टेक्नोलॉजी बनाना है एंड लाइक मेरे को बहुत इंटरेस्ट भी नहीं लगा जाता फिर मेरे को नया अपॉर्चुनिटी मिला मैं निकल गया सीधा इधर से भी कि ओके इधर से एक और आया जैसे अभी तक मैं बस आए जा रहा है उधर से कुछ और आ गया मैं उधर चला गया पेपर भी छप गया मेरा मैंने एक प्रोजेक्ट करा पेपर छप गया मेरा फिर उसके बाद लाइक आफ्टर दैट लाइक फिर इंटर्नशिप्स आए मेरा इंटर्नशिप भी लग गया और फिर लाइक बट एक पॉइंट आया जब मैं इंटर्नशिप पे था लाइक वहां पे आई काइंड ऑफ लाइक रियलाइज्ड कि यार लाइक द वर्क दैट आई वाज डूइंग यहां पे लाइक वाज मच बेटर देन द वर्क डूइंग दैट आई एम डूइंग इंटर्नशिप में लाइक एंड अराउंड दैट टाइम लाइक सो आई थिंक इसका इंटर्नशिप में जब हुआ था जब ये प्लेसमेंट्स में बैठा था उसके जस्ट जो लाइक पहली कंपनी जिसके लिए आई थिंक हम सब लोग बैठे थे उसके जस्ट बाद जो है अमन सर ने आकर के सबकी क्लास ली थी कि तुम क्यों बैठ रहे हो प्लेसमेंट्स में तो श्वेतांग को कन्विंस कर दिया था
लाइक श्वेतांग उस टाइम पे कन्विंस था कि मैं और प्लेसमेंट्स में नहीं बैठूंगा बट हो गया इसमें तो बट फिर मेरे को एक लाइक इवन दैट वाज काइंड ऑफ एन एक्सपीरियंस जो कि यहां पे बहुत यूजफुल हुई है इफ यू हैव you know worked on the thing that you are working on if you have made those decisions based on real data where you have talked to people and ye sari cheeze karte ho tum kisi ko bhi convince kar sakte ho ki tum jis path pe ja rahe ho wo sahi hai to you know your parents being supportive like in general bahut clearly bata deta hu like frankly hum log mein se kisi ki bhi aisi halat nahi thi ki hum itna bada risk le sakte the ऐसे भी नहीं है हम लोग बट ऐसा है कि लाइक यू नो ये चीज डेफिनेटली दिखाई दे रही है हर किसी को कि यार नहीं ठीक है मतलब कि तीन साल बाद की बात है शायद दिस कुड बी वन ऑफ दोज स्टार्टअप बट ये रियलाइज हुआ था कि यार हाँ ये दिस इज द थिंग दैट आई वांट टू डू एंड वो एक चीज आ जाती है Like I think इसमें बहुत लोगों को हम लोगों ने बहुत वो किया है that गुलजार जी की एक line है कि बहुत खुशकिस्मत होते हैं लोग जो अपने इश्क को काम समझते हैं और बहुत खुशकिस्मत हैं वो लोग जो अपने काम से ही आशिकी करते हैं दोनों चीजें अलग होती हैं कई बार but जिस दिन वो दोनों same होती है ना बहुत कम लोग होते हैं जिनके साथ होता है ऐसा and मतलब I'm glad that I was one of those जिसको like अपने काम से इश्क हो गया तो वरना ज़्यादातर यही होता है कि कुछ कुछ इश्क किया कुछ कुछ काम किया हाँ सही बात है गुजार नहीं फेस है मेरे फेस सॉरी फेस है मेरे फेस तो मतलब एंटरप्रेन्योरशिप तो एक चीज हो गया बट यू आर आल्सो पैशनेट अबाउट म्यूजिक एंड ये ऐसी राइटिंग वगैरह कोट्स वगैरह इनका भी लाइक बहुत पैशन है आपको या इज इट समथिंग लाइक दैट नहीं यार मतलब कि इन जनरल ये उससे आती है कि जब हम तो इन जनरल द अनंत फ्रॉम सेकंड ईयर इज वेरी डिफरेंट फ्रॉम अनंत राइट नाउ एंड श्वेतांग एज वेल एंड The major difference between us is ki we have talked to way more many people than we had we have till now. Like us time pe like we were hum bacche the and major reason of being bacche is that hum logon ne bahut kam logon se baat kari thi. Us time pe hum logon ko humans aur relationships ke bare mein ek alag understanding hai, ek alag you know ek alag perspective of how we can talk to people. तो ये जो बीच बीच में ये जो शायरी वगैरह आ जाती है और लाइक ये जो परसेप्शंस वगैरह हम निकाल करके लाते हैं ये जो एक यू नो यू माइट कॉल दिस एज अ मैच्योरिटी ये मैच्योरिटी नहीं है बस यही है कि लाइक हमने बहुत लोगों से बात कर लिया और हम बस अंडरस्टैंड करते हैं कि कौन सी चीजें लाइक एक इंट्यूशन डेवलप हो गया कि कौन सी चीजों में लोग स्माइल कर लेते हैं काफी वजह से तुम्हारे बिजनेस स्किल्स और सेल्स स्किल्स मार्केटिंग स्किल्स बहुत डेवलप हो जाते हैं एंड डेफिनेटली एंड यू आर एबल टू यू नो एम्पैथाइज विद पीपल मच मोर और डेफिनेटली अगर हम स्टार्टअप नहीं कर रहे होते और बस एक प्रोडक्ट पे काम कर रहे होते बहुत अलग होता है ये चीज तो एंड ऑफ कोर्स दिस इज डेफिनेटली गोइंग टू स्टे चाहे ये स्टार्टअप चले ना चले चाहे कुछ हो ना हो The amount of growth that we have gone through because of this startup, I can't imagine that मैं ये किसी भी और पाथ से कर सकता उस चीज में जो ऑप्टिमाइजेशन हुई है ना कि यार वो जो लाइक जो धक्के खाए हैं और उसकी वजह से जो फेलियर्स जो एकदम यहाँ पे लगे हैं ना जाकर के उस चीज की वजह से जो लर्निंग्स आई है ना वो याद रहती है लाइक यू माइट हैव हर्ड कि कुछ लोग होते हैं जो कि अपनी खुद की गलतियों से सीखते हैं कुछ लोग होते हैं जो दूसरों की गलतियों से सीखते हैं यार दोनों इम्पोर्टेंट है लाइक खुद की गलती जो है ना याद रहती है कि लाइक तुम खुद की गलती रिपीट करोगे तो तुम मतलब तुम प्रॉब्ली अपने आप को गोली से उड़ाने का मन करेगा तुम्हें दूसरे की गलती है हाँ चलो ठीक है हाँ ठीक है अगली बार हम नहीं करेंगे ये इन्होंने कर दिया हम तो नहीं करेंगे तो वही है यार मतलब कि वो पैशन भी ना धीरे धीरे ज्यादा ज्यादा डेवलप हुआ है क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए एक और मेजर एडवाइस है तो लाइक मतलब यू नो एक इनिशियल पॉइंट ऑफ योर करियर में इट इज रियली रियली नेसेसरी
दैट तुम एक्सप्लोर करो चीजों को, तुम 10 चीजों में इन्वॉल्व करो और तुम एक्चुअली फिगर आउट करो कि तुम्हें उसमें से बेस्ट चीज क्या लगती है. बट एक पॉइंट के बाद जो है ना, तुम्हें लाइक यू शुड डिवोट मोस्ट ऑफ योर टाइम इनटू वन थिंग. और लाइक ये लाइक हमने रियलाइज नहीं किया था कि ये प्रॉब्लम हो सकती है, बट जब हम ये फर्क देखते हैं ना कि तो जैसे आयुष है और हम दोनों है, आज के दिन पे हम 24 घंटे ट्वीक लैब्स के बारे में सोचते हैं. हम जब किसी से बात कर रहे हैं, लाइक हम जब तुम्हारे साथ कॉन्वर्सेशन कर रहे हैं ना, दिस इज एब्सोल्युटली लाइक अ नॉर्मल डे फॉर अस. We had not prepared these conversations before. कुछ भी prepare नहीं किया था. हमें पता है ये this is our life. यही हुआ है, यही रोल होता है. मतलब दिमाग वैसा है. बहुत सारे ऐसे bags हमें से भागते-भागते मिले. Like gone to like have a run in society में आसपास घूम रहे थे. और फिर like ऐसे like मैं भाग रहा हूँ, अनंत वहाँ पे देख किसी से बात कर रहे हैं. मेरे को आगे रोकता है अनंत. हाय अंकल से मिलो. ले हाय ये लाइक ये हमें माइक्रोसॉफ्ट में अजूर क्रेडिट्स दिलवाएंगे हमें. व्हाट ये भाग रहे हैं, मेरा एक राउंड बचा है यहाँ पे अभी. मैंने लाइक अजूर क्रेडिट्स बट लाइक वहाँ पे फिर वो अंकल है. अब ठीक है, मैं हाफ रहा हूँ उनको बात कर रहा हूँ ये लाइक क्या करते हैं हम लोग एक गाँव में थोड़ा कॉन्वर्सेशन कर रहे हैं. हमें 5 मिनट बचे हैं तो मैं क्या करूंगा. दिस इज द लाइफ ऑफ एन एंटरप्रेन्योर. लाइक लाइफ रिवॉल्व्स अराउंड ऑफ कोर्स ऑफ कोर्स. यार मतलब हमारा प्लान था कि आज जा करके हम लाइक आज तो मेरा ये प्लान था कि लाइक मैं पूरा अपना सूट पहनूंगा और जाकर और लाइक उसका डेटा रिकॉर्ड करूंगा और फिर देखेंगे आगे क्या करना है उसका. मतलब तो लाइक यू कैन अज्यूम कि हम उस स्टेज पे पहुंच गए प्रोडक्ट के. लाइक आज के दिन पे लाइक द करेंट स्टेज ऑफ द प्रोडक्ट इज कि हम आज भी लॉन्च कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम्स एट ऑल. हम ऐसा करके लॉन्च कर सकते हैं दैट वी हैव एन API of a product कि हम ऐसा करके तुम्हें लाइक बस मोशन कैप्चर ऐसा करके वी कैन सेल एंड यू कैन बिल्ड योर ओन algorithms on these things. But for the product that we have like thought about is itne like 1.5-2 saalon mein and like wanted like to build finally wo तो हमने एक प्लान अभी रिसेंटली बनाया था. लाइक सो रिसेंटली वी हैड अ मीटिंग विद अनदर इन्वेस्टर. ये बहुत ही बाय द वे लाइक तो लाइक हम उन्होंने फिर से प्लान बनाया था. लाइक वी इवैल्यूएटेड एवरीथिंग अगेन. लाइक हमने फिर से माइलस्टोन्स बनाए, हमने फिर से पूरा टाइमलाइन बनाया एंड अकॉर्डिंग टू दैट वी शुड लाइक हैव लॉन्च्ड बाय द बिगिनिंग ऑफ नेक्स्ट ईयर. Well, so thank you for coming over and we're gonna end. So I hope our listeners catch up in the next edition of our podcast, and this was amazing, guys. So bye. Thank you. Bye bye. Thank you. Best of luck, Isel.